आज मैं आपको एक सेटअप दिखाने जा रहा हूं जो हमारे एक सब्सक्राइबर हैं इनायतुल्लाह भाई, जो दिल्ली में रहते हैं। तो उनका सेटअप मैं आज आपको दिखाऊंगा वहीं चलकर, क्योंकि दिल्ली जा रहा हूं और एक बर्ड मार्केट की भी वीडियो बनानी है वहां पर, और जो इनायत भाई है उनके घर पर भी जाना है, उनके सेटअप की वीडियो बनानी है। तो चलिए मैं आपको वहाँ लेकर चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि उनके सेटअप कैसा है। तो व्यूवर्स, अब हम अपने सब्सक्राइबर हैं हमारे इनायत भाई, उनके सेटअप पर आए हैं दिल्ली में, जो ओखला में रहते हैं। उनसे मैं मुलाकात कराता हूँ आपकी। ये हैं हमारे इनायत भाई, बहुत ही ज़्यादा एक्टिव सब्सक्राइबर हैं हमारे, बहुत सबसे पहले वीडियो देखते हैं और बहुत पुराने हमारे सब्सक्राइबर हैं, वीडियो बहुत पहले से देख रहे हैं, बहुत पसंद करते हैं। और इनसे मिलने आया हूँ, इनका सेटअप देखने आया। बहुत ही अच्छा सेटअप है, इन्होंने अपने फ्लैट पर छत पर बनाया सेटअप, और बहुत ज़्यादा बर्ड है इनके पास। कॉकटेल हैं, लव बर्ड हैं, बजीज़ हैं, फिंचीज़ हैं, जावा हैं, काफ़ी वैरायटीज़ हैं, म्यूटेशन है, और आपको मैं दिखाऊंगा वीडियो में सब इनके सेटअप अच्छे से। और इनायत भाई से थोड़ा बात कर लेते हैं। इनायत भाई, आपको कितने दिन हो गए आपको अपने सेटअप बनाते हुए? कब बनाया आपने सेटअप? ये बड़ा वाला जो सेटअप देते ये मैं लास्ट दिसंबर में बनाए थे। अच्छा। और एक छोटा वाला ये मुझे और 1.5 साल पहले बनाया थे। दिसंबर 2017 में बनाए थे। अच्छा अच्छा। और ये मुझे 2016 में बनाए दिसंबर में। अच्छा। तो इसमें मुझे नीचे बजीज और ऊपर कॉकटेल था, लेकिन कॉकटेल 2 पेयर से काफ़ी कॉकटेल हो गया। अच्छा। तो मैं सोचा और कुछ वैरायटी रखूँगा, तो इस तरीके से मैं केज बनाए। जावा, फिंच, कॉकटेल सब रखा, ऊपर एक एक पैर रख लेता हूँ। अच्छा अच्छा। और बस सही चले, बहुत अच्छा। आप लोग को देख के सीखा और आपका वीडियो बहुत अच्छा लगता है। काफ़ी चीज़ उसके से सीखा और उस तरीके से मैं प्रोग्रेस करते गया। माशाल्लाह बहुत अच्छा देता है। अभी इन्होंने जब ये सेटअप बनाया था, तो इन्होंने जब मेरे सब्सक्राइब इन्होंने किया था चैनल, तो इन्होंने व्हाट्सएप पे मुझे इसकी ड्राइंग दी थी कि मैं ऐसा इसका सेटअप बना रहा हूँ और इस तरह से बना रहा हूँ। मैंने क्या बनाइए, आपका सेटअप बहुत अच्छा रहेगा। ये वाला इंडिविजुअल केज हैं सारे। तो चलिए मैं आपको एक एक बर्ड्स का सेटअप दिखाता हूँ, कौन कौन से बर्ड हैं। तो सबसे पहले ऊपर से चलते हैं। तो ऊपर एक बजीज का है, इधर एक पैर है, ये वाला बजीज का पैर है, और इधर भी एक बजीज का पैर है, एक फीमेल मटकी में है। ये वाले इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से बनाया है, देखिए सब इंडिविजुअल केज हैं। और ये एक पैर ये वाला है, इससे भी शायद ब्रीड की है इसने, शायद फीमेल अंडे पे है और मटकी में जाती है ये वाली। और एक पैर ये वाला है बजीज का, ये ऑफलाइन ब्लू है, इसके साथ भी पेयरिंग है, शायद फीमेल अंदर है। अंडा दिया। हाँ, अंडा दिया इस फीमेल ने। और ये भी देखिए, और इसके आप नीचे चलते हैं। आप ये देखिए, अब लवबर्ड है यहाँ पर 3 वैरायटीज़ हैं लवबर्ड की। एक लुटिनो, पीस फेस और रोज़ी है, और एक लवबर्ड है रोज़ी दूसरा। तो ये देखिए तीनों मटकी के अंदर चली गई हैं, और ये भी ब्रीड पर हैं, इन्होंने काफ़ी ब्रीड की है इनके पास। बहुत अच्छे, बहुत ही अच्छे तरीके से ब्रीड कर रही हैं, और बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं अपने बर्ड्स का। और दाना सीड मिक्स भी अच्छे से देते हैं, कटल बॉनफिश भी लगी हुई है, और का कैल्शियम ब्लॉक, और साफ़ सफाई भी बहुत अच्छे से रखते हैं। और रेक्सिन वगैरह भी लगी हुई है, देखिए शीट, और बहुत मतलब साफ़ सफाई रहते हैं। और ये केज का इनका बनाने का ये मुझे बहुत सिस्टम अच्छा लगा। ये स्लाइडिंग है ये वाली, आप जैसे आप केज खोलेंगे ये स्लाइड हो जाता है। आप कोई वो खोलने का या कुंडा वुंडा वैसे लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप लॉक लगा दीजिए स्लाइड, और इधर से आप वो आसानी से बर्ड को पकड़ सकते हैं। और हर केज में यही सिस्टम है, और आपने यूँ करा, आसानी से दाना पानी चेंज किया और स्लाइड लगा दी, ठीक है। अब नीचे इसके देखते हैं, ये जावा है, जावा इसमें आपने इन्होंने रखी है। जावा के कितने पैर हैं इनायत भाई? 5 पैर हैं जावा के। जावा का भी देखिए नेस्टिंग किया है इन्होंने मटकी में, और इन्होंने भी ब्रीड की है। और नीचे वाले पोर्शन में देखते हैं, नीचे वाले में बजीज हैं, ये आप देख सकते हैं। ये वाले ये जो पेयर बैठे हुए हैं, इसमें भी ब्रीडिंग चल रही है। ये मटकी में फीमेल बैठी हुई है, और ये एक बॉक्स है। क्या बॉक्स में भी जाते हैं इनायत भाई? ये इसमें भी ब्रीड की है। ये बॉक्स लगा हुआ है, और काफ़ी अच्छे ब्रीड है। और इधर चलते हैं कॉकटेल की तरफ। कॉकटेल की भी इनके पास ये 2 मटकियाँ लगी हुई हैं, और ये देखिए पर्ल का कॉकटेल है, और इधर ग्रे है, पाइड है, और एक लुटिनो है, ठीक है। ये वाले हैं देखिए कॉकटेल भी। और वो इसके नीचे देखते हैं, इसमें जो हैं इनके जो ब्रीड हुई है, जो पट्टे हैं सारे, ये शायद 2-2 महीने के हैं, 2-2 महीने के पट्टे हैं इसके अंदर, और इन्होंने अलग कर देते हैं जब भी बच्चे निकलते हैं इसके अंदर कर देते हैं। इधर चलते हैं, ये फिंच,
ये फिंच है, इन्होंने फिंच की देखिए नेस्टिंग कैसे की है। ये वाली प्लास्टिक बास्केट है, इसके अंदर इन्होंने फिंच ने नेस्टिंग की है। और देखिए मिक्स है इसके अंदर, इसमें भी शायद 4 पैर हैं फिंच की, इन्होंने भी ब्रीड की है इसके अंदर। अब इस वाले पोर्शन में चलते हैं। ये कॉकटेल है, ये कॉकटेल सबसे पहले इन्होंने कॉकटेल ही रखे थे। 2 साल से इसमें इन्होंने ब्रीड की है लुटीनों ने। और इसने जो बच्चे दिए हैं, और इसमें जो बच्चे दिए हैं वो उसको अलग कर देते हैं उस वाले केज में, ठीक है। और एक बच्चा इसके अंदर है मटकी के अंदर, ये आप देख सकते हैं। ये बच्चा झाँक रहा है, ये वाला कॉकटेल का, ये वाला लुटीनो का। ये बहुत अच्छी ब्रीड कर रहा है इनके पास। ये आप देख सकते हैं, देखिए कितने दोनों बैठे हैं, मटकी के अंदर भी बच्चे हैं। और ये बजीज का है, एक और बजीज का सेटअप है, इसमें भी ब्रीड हुई है बहुत ज़्यादा। और माशाल्लाह से बहुत ही अच्छा केज बनाया इन्होंने। ये ऊपर जाता है। अच्छा केज आपको दिखाता हूँ, ये भी स्लाइड है, देखिए ऊपर से यहाँ से स्लाइड कर सकते हैं, और ये ऊपर हो सकता है। और ये वाला भी इधर से भी, ये बहुत मेहनत की है इन्होंने केज बनाने में, बहुत ही दिमाग लगाया है, सेटिंग बहुत अच्छे से की है। अच्छा ये एक और चीज़ दिखाता हूँ, जैसे कि हमें धूप आ रही है केज के ऊपर और बारिश आ रही है, अगर आप केज आपका छत पर रखा हुआ है तो ये देखिए एक स्लाइड है, ये आप निकालेंगे, ये आप निकाल देंगे तो ये खाली हो जाएगा। देखिए केज के ऊपर पीछे इन्होंने स्लाइड लगाया, और ये जो है इस पर स्लाइड चलती है यहाँ पर, और बहुत आसानी से निकाल लेते हैं। आपको इधर दिखाता हूँ मैं आपको। ये आप ऐसे देखिए स्लाइड ये लगा दीजिए, इस तरीके से ये स्लाइड चलती है, और ये शीट लग रही है पीछे, तो धूप से भी बचाएगा। और जैसे बारिश आती है तो आप फ़ौरन स्लाइड आप पीछे सरका सकते हैं। और वेंटिलेशन की ज़रूरत पड़ती है तो आप इसको स्लाइड को निकाल लीजिए, और ऊपर से भी निकाल लीजिए। ये देखिए क्या सिस्टम से बनाया इन्होंने, कहीं भी कोई कमी नहीं है, कहीं कोई दिक्कत नहीं आ सकती केज में किसी भी चीज़ की, वेंटिलेशन की या धूप की, बारिश की, हर तरफ से पूरा सेट है केज। काफ़ी मेहनत से बनाया है इनायत भाई ने, बहुत मेहनत की है, इसकी ड्राइंग बनाई है, और इसके बाद ये बनाने वाले ने भी बहुत अच्छे तरीके से बनाया है। तो ये था ये इनायत भाई का सेटअप। तो मैं इसका फुल व्यू देता हूँ आपको केज का, और ये देख सकते हैं आप केज को, इनका ये सेटअप है। पूरा जो व्यू नज़र आता है वो इस तरीके से आता है। और देखिए यहाँ पे इन्होंने जो छत है वो इसको पूरा कवर कर दिया है, जाली लगा दी है इन्होंने, पूरा कवर कर दिया है इसको। और इधर हरियाली है, इन्होंने पौधों का भी, प्लांट का भी बहुत ज़्यादा शौक़ है इन्हें, इनायत भाई को बहुत ज़्यादा शौक़ है प्लांट का। और ये देखिए तरह तरह के इन्होंने ये प्लांट लगाए, काफ़ी वैरायटीज़ नज़र आ रही है मुझे पौधों की, हर तरह के हैं। और ये पूरा कवर्ड है जाली से इधर सारा। तो इनायत भाई आप कुछ कहना चाहेंगे? नहीं, मैं बस शुक्रिया जे आप आए मेरे घर पे और मेरा सेटअप का आप तारीफ़ किया और आप लोग से ही सीखा। तो मुझे यही अच्छा लगता है जो आप लोग को जितना मेहनत करते हैं, इसके लिए मैं आप लोगों को पैसा नहीं देता हूँ, बस सिर्फ आप लोग मेहनत करते और आप लोग को सीख के ये सब चीज़ किया, तो मैं आप बहुत शुक्रिया अदा करूँगा। और आप महान आदमी मेरे घर पे आए, ये मेरे लिए बहुत खुशी की बात है, बहुत खुशी की बात है। बस ऐसे ही आप लोग सबको लिए ऑल ओवर इंडिया में, वर्ल्ड में इस तरीके से यूट्यूब बनाते जाइए और सब ने सीख के कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा इनकम करे, यही मैं आप लोग को बताऊंगा। यही आप लोग का दुआ है हम लोग के लिए, ये आपको अल्लाह लंबा उम्र दे और इस तरीके से यूट्यूब बनाइए और हम लोग सीख के कुछ ना कुछ थोड़ा थोड़ा इनकम करूँ। बस थैंक यू सर। जी इनायत भाई बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छा कहा। और इनायत भाई भी बहुत ज़्यादा मोहब्बत के हैं। हम आज दिल्ली आए थे बर्ड मार्केट की वीडियो बनाने कुछ काम से, तो इनायत भाई ने मुझे वहाँ से पिक किया और अपने घर लेकर आए और उन्होंने अपना मुझे सेटअप दिखाया। बहुत ज़्यादा इन्होंने मेहमान नवाजी की हमारी, बहुत बहुत शुक्रिया इनायत भाई का। और इनकी खातिर, इनकी मोहब्बत की खातिर मैं वहाँ से इतनी दूर से चल कर आया हूँ कि मैं दिल्ली आऊँगा तो इनायत भाई से ज़रूर मिलूँगा। मेरी इनकी व्हाट्सएप पे और चैनल पे इनकी बात मुझसे होती रहती है, लेकिन आज वो दिन आया कि मैं इनसे मिलने आया हूँ। तो चलिए आप इजाज़त दीजिए इसी वीडियो के साथ और मिलते हैं अगली वीडियो में अच्छे से वीडियो के साथ, अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए और अपने बर्ड्स का अच्छे से ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, खुदा हाफिज़।